बसमिलीम नहमदूनस रसोल कर कर करीम अलकुम प्यारे दोस्तों मेरा नाम मोहम्मद एहसानल सजाद है और आज की वीडियो में हम खिते अरब और उसके गिरदो नवा की सरजमीन और ममालिक का जायज़ा लेंगे इससे पहले हमने सिलसिले सैरतन नब्बी सल्ह वसम की पहली वीडियो में जज़ीरा अरब के अतराफ़ के समंदर और पानियों का जायज़ा लिया था ये वीडियो उसका दूसरा हिस्सा है और जिन लोगों ने इसका पहला हिस्सा नहीं देखा उनके लिए पहले हिस्से का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है तो आइए अब असल मौजू की तरफ आते हैं दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मशरक में खलीज ओमान से मुतसिल पाकिस्तान और ईरान की सरजमीन है यह सरजमीन इस्लाम के इब्तई दौर में मजूसियों की सल्तनत फारस का मरकज था ईरान के मगरब में जबकि अरब के शुमाल में इराक है जिसे दौरे कदीम में मिसोपोटामिया कहते थे इसके मायने दरियाए दजला और फरात के बीच की सरज़मीन है इसे अरबी में माबैन नहरैन या बिलादुलराफेन कहा जाता था दोनों दरियाओं के बीच में होने की वजह से इस्लाम के इबिदाई दौर में शुमाली इराक़ को अल ज़ज़ीरा या जजीरा फ़रात भी कहते थे ये दोनों दरिया जनूबी इराक़ के मशहूर शहर बसरा से पहले अलना के मकाम पर मिलते हैं और वहाँ से इस दरिया को छत्तल अरब कहा जाता है जो खलीज फारस में गिरता है दोस्तों इराक दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों का मरकज़ रहा है जहाँ एकादी अश्वरी और बाबिल जैसी तहजीबों ने जन्म लिया इसकी तारीख छः हज़ार साल कबल मसीह से भी ज़्यादा पुरानी है इसका दारकूमत बगदाद है जबकि बाबिल और नैनवा जैसे कदीम तरीन शहरों के खंडरात भी इसी सरजमीन में हैं इराक़ के मगरब में जबकि अरब सरजमीन के शुमाल मगरब की जानब बेलाद शाम का इलाका है बेलाद शाम आज चार मुल्कों में तकसीम है मुल्क शाम जिसे अरबी में सूरिया और अंग्रेजी में सीरिया कहते हैं महज इसका एक सूबा था जिसका मरकज उस वक्त भी दमिश की था जबकि बाकी ममालिक लबनान उर्दन और मकबूजा फलस्तन पर मुशतमिल हैं दोस्तों ये फलस्तीन का इलाका है जिस पर उन्नीस सौ अड़तालीस में यहूदियों ने बरतानिया की मदद से कब्जा करके इसराइल के नाम से एक अलग रियासत का ऐलान कर दिया था फलस्तन की आबादी आज गजा और दरिया उर्दन के मगरबी किनारे तक महदूद कर दी गई है यही फलस्तन का इलाका है जहाँ अलुदस और मस्जिद अक्सर भी वाक़ है जो मुसलमानों काबलावल रहा है दो शाम के शुमाल में तुर्की का मुल्क वाक़ है इसका कुछ हिस्सा बरआजम यूरोप में है तुर्की के एशियाई हिस्से को एशियाई कोचक कहते हैं और इसका दूसरा नाम अनातोलिया भी है जो एक जजीरा नुमा है इसी अनातोलिया के जनूब में बहरा रूम के बीजों बीच एक जजीरा है जिसे आप देख सकते हैं यह कब्रस है कब्रस को अंग्रेजी में साइप्रस कहते हैं इस जजीरे को हजरत अमीर मुआविया रजील तनों के दौर में मुसलमानों ने फतेह किया था उसके बाद ये मुख्तफ अदवार में रूमियों स्मानियों और अंग्रेजों के ज़ेर तसलत रहा है जजीरा नुमा अनातोलिया के मगरब में बहरा एजन के पार यूनान का कदीम मुल्क है जो बजात खुद एक जजीरा नुमा है और मुख्तलिफ जजायर पर मुश्तमिल है इसका एक कदीम हिस्सा अयोनिया कहलाता था जिसकी नस्बत से अरब पूरे मुल्क को यूनान कहने लगे इसका अक्सर हिस्सा सदियों तक अरब मुसलमानों और सल्तनत स्मानिया के ज़ेर तसलत रहा दोस्तों अब हम आते हैं मिसर की तरफ जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि अगर हम खुश्की के रास्ते से एशिया के बरआजम से अफ्रीका में दाखिल हों तो सबसे पहले मिसर का कदीम तरीन मुल्क आता है जहाँ दुनिया का सबसे लंबा और तवील तरीन दरिया बहता है जिसे दरियाए नील कहते हैं ये दरिया जनूब से शुमाल की तरफ बहता है और स्कंदरिया के अतराफ में डेल्टा बनाता हुआ बहरे रूम में गिरता है स्कंदरिया का शहर क़ाहरा के बाद मिसर का दूसरा बड़ा शहर है और इन्हीं दो शहरों के आस पास का इलाका ही दौरे कदीम का असल मसर है आज भी मिस्र की ज़्यादातर आबादी काहरा और स्कंद्रिया किर्द गिर्द या दरिया नील के किनारों पर है जैसा कि आप इस सैटेलाइट व्यू में दरिया नील की सरज़मीन को देख भी सकते हैं दोस्तों मिस्र और फलस्तान के बीच में ये इलाका जो आज कल मिसर की हदूद में आता है जजीरा नुमा सीना कहलाता है इसे वादिय सीना भी कहते हैं कुरान पाक में भी इसका मुख्तफ मकाम पर तस्करा है इसके एक तरफ खलीज अकबा जबकि दूसरी तरफ खलीज सुज़ है जबकि जनूब में बहरा कल्ज्म है इसी वादिया सिना के जनूब मगरब में कोहितूर का पहाड़ है जिस पर हज़रत मूसा अल्लाह ताली से हम कलाम हुए थे दरिया नील और बहरा अहमर के दरमियान ये एक सहरा है इसे सहरा नोबिया कहते हैं सहरा नोबिया का सबसे बड़ा शहर पोर्ट सूडान है जो सूडान की बंदरगाह है इसके बाद जनूब में दोस्तों ये इिया जबूती औरपिया के ममालिक हैं इस्लाम के इब्तायी दौर में यह सरजमीन हबशा कहलाती थी जिसे अंग्रेज़ी में अबिसिनिया कहते हैं जो हबशा ही की बिगड़ी हुई शक्ल है इसके मरकजी इलाके में आज का शुमाली एथोपिया और अरिट्रिया शामिल थे अरिट्रिया अलहदा मुल्क के तौर पर चंद साल पहले ही उन्नीस सौ तिरानवे में मारज वजूद में आया था दोस्तों इसी हबशा की तरफ मुसलमानों ने सबसे पहले हिजरत की थी जिसे इस्लाम की पहली हिजरत कहते हैं हबशा का दारकूमत अकसोंग हुआ करता था और इसके बादशाह का लकब नजाशी था उस वक्त के नजाशी ने मुसलमान महाजरीन की मदद की थी और उनको रहने के लिए अपना मुल्क दिया था इसके बाद दोस्तों मशरक की सिमत में यह अफ्रीका का आखिरी मुल्क सोमालिया आ जाता है और इस मशरक़ी अफ्रीका के पूरे खत्े को जिसमें इथोपिया अरिट्रिया और जबूती भी शामिल हैं खरने अफ्रीका यानी अफ्रीका का सेंग भी कहते हैं के नक्शे में इसकी शक्ल बिल्कुल गेंडे के सेंग जैसी है इसके अलावा करून वस्ती और कदीम ज़माने में इस इलाक़े को बरबर क़बाइल की नस्बत से बिलाद बरबर भी कहा जाता था तो दोस्तों ये तो था खत अरब के अतराफ़ का जायज़ा अब हम आते हैं ख़ अरब की तरफ अरब के जनूब में जैसा कि आप देख सकते हैं मुल्क यमन है जो ज़माने कदीम से यमन ही कहलाता है इसका मरक़ और दारकूमत शाना है और जैसा कि हम बाद में पढ़ेंगे कि अरब कबाइल की दो बड़ी शाखें अदनानी अरब और कहतानी अरब पर मुश्तमिल हैं जिनमें से कहतानी अरबों का मस्कन यमन था और कौम सबा इसका कुरान पाक में भी तस्करा है यमन में आबाद थी कुरान पाक की सूर्य सबा में कौम सबा की मलका का तस्करा है जिसने हज़रत समानसलाम के हज़ूर पेश होकर इस्लाम कबूल किया था यमन का दूसरा बड़ा शहर अदन है जो खलीजी अदन के साहिल पर वाक़ है यमन का मशरकी और ओमान का मगरबी इलाका यह सारा हजन मौत कहलाता है और यहाँ के रहने वाले अपने आप को इसी नस्बत से हजरमी कहते हैं इसी हज़र मौत में या इससे मुतसिल यहाँ पर वादी हकाफ है जो कौम आद और सबूत का असल मस्कन था और यहीं इस रेतीले इलाक़े में मौरखीन के मुताबिक कौम आद का शहर आबाद था यमन के शुमाल मशरक़ में ओमान का मुल्क है इसका दारकूमत मस्कत है इसकी कुल आबादी आज तकरीबन पचास लाख है जो कि ज़्यादातर ये तकरीबन सारी मान के साहिल के साथ साथ आबाद है दोस्तों जजीरा अरब का एक चौथाई हिस्सा रेतीले सहरा पर मुश्तमिल है जिसे अरबी में रबुल खाली कहते हैं ये दुनिया के चंद अजीम सहराओं में से एक है जिसका रकबा पाकिस्तान के दो तहाई रकबे से ज्यादा है अब हम खलीज फारस के साहिल की तरफ आते हैं खलीज फारिस के साहिल पर सऊदी अरब के अलावा मुतदा अरब इमारातर बहरीन और कोत के ममालिक हैं जबकि कुछ हिस्सा इराक़ के पास भी है अगर हम बहरीन की बात करें तो आज यकीन ये एक छोटा सा जजीरा है लेकिन दौरे नबी सली वसलम में ये सारी साहली पट्टी जिसमें आज के सऊदी अरब के अलक्सा का सूबा भी शामिल है बहरीन की ममलिकत कहलाती थी बहरीन के मगरब में यमामा का मुल्क था आजकल के सऊदी अरब के दारालकूमत रियाज़ के आस पास का इलाका ही गालिबन यमामा कहलाता था क्योंकि इसका नाम आज भी बाकी है रियाज के जनूब मगरब में सऊदी अरब के बादशाह की सरकारी रहायश गाह और दफ्तर है उसे कसर यमामा यानी यमामा का महल कहते हैं जहाँ सऊदी ममलिकत के वी आई पी मेहमानों की आव भगत की जाती है हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तु ने अपने दौरे खिलाफत में इसी यमामा की तरफ़ साहबा का एक लश्कर रवाना किया था जिसका मकसद मुसैलमा कजाब और इसके पैरोकारों का कलाकम करना था जिसने नबूत का झूठा दावा किया था दोस्तों ये सऊदी अरब का वस्ती इलाक़ा नजत का इलाका है जिसके लघवी मानी बुलंद जगह के हैं जग्राफियाई लिहाज से नजद का इलाक़ा सतह मुरतफा में आता है और सतह मुरतफा ज़मीन के उस बालाई हिस्से को कहते हैं जिसकी सतह इर्द गिर्द के इलाक़े से बुलंद हो रियाज का शहर भी नजत के इलाक़े में ही आता है हो सकता है नजद ही का मशरकी हिस्सा उस दौर में यमामा कहलाता हो सऊदी अरब के शाही ख़ानदान आल सऊद का आबाई इलाक़ा भी नजद है इस इलाके की दो अहम शख्सियात मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब और शहजादा मोहम्मद बिन सऊद हैं मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब अठारवीं सदी के एक मजहबी रहनुमा थे जिनके पैरोकारों को आज उनकी नस्बत से वहाबी कहा जाता है मोहम्मद बिन सऊद जो सऊदी अरब के शाही ख़ानदान का जदमजद है उसने मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब के साथ मिलकर अठारहवीं सदी ईस्वी में नजद के इलाक़े में सियासी और मजहबी ख़ुदमुख्तारी कायम करने के लिए किया था और इमारत दरिया के नाम से पहली सऊदी रियासत की बुनियाद रखी थी अब मैं आपको बताऊंगा कि तहमा कौन सा इलाका है दोस्तों मदीन मदियन से लेकर नजरान तक बहरा अहमर के साथ साथ की साहली पट्टी को तहमा कहते हैं यह इलाका गर्मी और हबस के लिए मशहूर है तहमा के मशरक में बहरा अहमर के साहिल के साथ साथ एक तवील पहाड़ी सिलसिला है जो तो शुमाल मगरब में खलीज अकबा से लेकर जनूब मशरक में यमन तक जाता है इसे वसीतर कोहे या सरवात कहते हैं यमन की तरफ इसे असीर के पहाड़ जबकि शुमाल में से मदियन के पहाड़ कहा जाता है और इन दोनों के वस्त में इस सिलसिले को हिजाज कहते हैं जहाँ मक्का मुकरमा और मदीना मनवरा वाक़ हैं और जद्दा हिजाज का सबसे बड़ा शहर है जो मक्का के मगरब में बहरा अहमर के साहिल पर वाक़ है दोस्तों हिजाज का लफज हिजस से निकला है जिसके लघवी मानी रुकावट या आड़ के हैं इस इलाक़े को हिजाज़ इसलिए कहा जाता है कि ये तिहाा और नजद के दरमियान हायल है हिजाज की हदूद शुमाल में तबूब तक जबकि जनूब में असीर और नजरान तक है नजरान का इलाक़ा यमन की सरहद पर है यहाँ से ही ईसाइयों का वफ़ रसूल सल्लासम से मदीना में मुनाजरे के लिए आया था हिजाज के शुमाल मगरब में जबकि खलीज अक़बा के मशरकी साहल पर मदियन का इलाका है इसी तरह अरब के शुमाल में इराक और शाम की सरहदों के साथ साथ एक वसी सहरा है जिसे सहराए शाम कहते हैं आजकल इसका कुछ हिस्सा इराक में कुछ हिस्सा शाम में जबकि कुछ उर्दन में वाक़ है इसके साथ ही दोस्तों मैं आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी इस वीडियो को दूसरों तक पहुँचाने के लिए जरूर शेयर कीजिएगा और मजीद वीडियो से आगाही के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ अल्लाम वरमि वबरकू